लाइफ में प्रॉब्लम होता है, मेरे लाइफ में भी प्रॉब्लम है, लेकिन ये हम चाहते हैं कि अपना फेस में ऐसा एक्सप्रेशन रखे, हमेशा खुश रहने का कोशिश करते हैं। जैसे मैं अपना इंस्टीट्यूट भी चलाता हूँ अपने घर में, तो मैं घर के लोग से कभी उसके साथ जाकर कैसे बैठ कर छक्का भी मारता हूँ, कभी उसके साथ बैठ कर कैसे डांस भी करना हो, और कभी उसके साथ बैठ कर मैथ का फॉर्मूला भी सॉल्व करता हूँ। तो कभी उसको दिक्कत होता है a + b + c का होल स्क्वायर, तो कभी वो उसको भी मैं सॉल्व कर रहा हूँ a² + b² + 2ab 2bc 2ca। और बस इसी के साथ मैं हमेशा, और कभी कभी ये चश्मा मिलता है अपने भाई के साथ बैठ करके और घूम घूम करके घूमता भी हूँ, ठीक है। और यही मेरा टैलेंट है।